नमस्कार, मैं प्रीति शर्मा आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं जो स्वरचित कविता लेकर आई हूँ उसका शीर्षक है पक्षियों की व्यथा। शुरू करती हूँ। आज एक और पेड़ कट गया, आज एक और पेड़ कट गया, आधुनिकीकरण की भेंट चढ़ गया। सुनते हैं 100 साल पुराना था, सुनते हैं 100 साल पुराना था, कई पक्षियों का ठिकाना था। काटना जरूरी हो गया था अब क्योंकि, काटना जरूरी हो गया था अब क्योंकि मकान में नया कमरा जो बनाना था। आंगन के पेड़ को हटाकर मॉडर्न इंटीरियर करवाना था, आंगन के पेड़ को हटाकर मॉडर्न इंटीरियर करवाना था। छिन गया पक्षियों का बसेरा, छिन गया पक्षियों का बसेरा, जब आया नया सवेरा। बेचारे परिंदों को क्या पता था, बेचारे परिंदों को क्या पता था, जब लौट कर आओगे वापस ना होगा तुम्हारा आशियां। भटकना पड़ेगा तुम्हें आसमां में मीलों दूर, भटकना पड़ेगा तुम्हें आसमां में मीलों दूर, नए आशियां की तलाश में। क्योंकि अब जगह जगह पेड़ कट रहे हैं, तुम्हारे बसेरे आधुनिकीकरण की भेंट चढ़ रहे हैं। क्योंकि अब जगह जगह पेड़ कट रहे हैं, तुम्हारे बसेरे आधुनिकीकरण की भेंट चढ़ रहे हैं। मानव आधुनिकीकरण के दौर में अंधाधुंध पेट काट रहा है, जिसके कारण बेजुबान परिंदों के घर छिनते जा रहे हैं। हमें पेड़ नहीं काटने चाहिए, क्योंकि पेड़ हमें ऑक्सीजन, लकड़ी, फल, औषधि आदि ही नहीं देते, बल्कि पक्षियों का बसेरा भी होते हैं। किसी का बसेरा उजाड़ना अच्छी बात नहीं है। यदि आपको मेरी कविता अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।